दलितों को मारे पीटे डिस्क्रिमिनेशन हो छुआछूत हो कुएं में से पानी भरने न दे मंदिर में प्रवेश न हो मेला ढोने के लिए मजबूर हो नाली में उतरकर मरे या उनके ऊपर बलात्कार या हत्या हो सरकार के पेट का पानी नहीं हिलता गुजरात के गृह मंत्री गुजरात के सीएम कभी पीड़ितों के आंसू पोछने नहीं जते व दलित संगठन अम्बेडकर मूवमेंट के हमारे जैसे लोगों को ही जाना पड़ता है तो सरकार का भी रवैया जातिवादी है તા સાંભળ્યા તમે વડગામના એમએલએ એમએલ મેવાણીને તેમણે પ્લેટફોર્મ એક્સ પર અમરેલીના લાઠી તાલુકાના જરખીયા ગામે જે ઘટના બની છે થોડાક સમય પહેલા તેને લઈને એક ટ્વીટ કરી છે તો આ ટ્વીટમાં તેમણે લખ્યું છે કે ગુજરાત કે અમરેલી જિલ્લા કે લાઠી તહેસીલ કે જર ગામ કા દલિત યુવાન નિલેશ આપને તીન સાથીઓ કે સાથ એક દુકાન પર નમકીન કા પેકેટ ખરીદને ગયા હતા અમરેલી જિલ્લો લાઠી તાલુકો અને એનું જરરખીયા ગામ નિલેશ

मौत हो गई आज उसका शव भावनगर सिविल अस्पताल में है उना से लेकर अब तक बार बार ऐसे जातिवादी अनेक किस्से उजागर हुए हैं फिर भी भाजपा की सरकार राज्य के मुख्यमंत्री और गृह मंत्री समाज को यह तक अपील नहीं करना चाहते कि दलित भी हमारे भाई है उनके साथ ऐसा बर्ताव क्यों कर रहे हो क्यों उन्हीं की हत्याएं हो रही है

जो नमकीन का पैकेट लटक रहा है यदि तुम्हारा हाथ वहां तक न पहुंचे तो क्या मैं खुद तोड़ के ले लू बेटा शब्द का प्रयोग मेरे लड़के के साथ क्यों किया ये कहकर हाथ में कुहाड़ी स्टिक्स और होकी लेकर बारह पंद्रह लोगों का टोला और दुकानदार उन दलित युवकों पर बरस पड़े टूट पड़े और आखिरकार नीलेष राठौड़ नाम के 20 साल के युवा की कल मौत हो गई मेरे बेटे को बेटा क्यों कहा केवल इस कारण के चलते किसी 20 साल के दलित युवक की हत्या हो जाए ये दिखाता है कि आज भी गुजरात में कितना जातिवाद है आज भी गुजरात का दलित कितना असुरक्षित है प्रधानमंत्री गुजरात से आते हैं गृहमंत्री गुजरात से आते हैं फिर भी वो ट्वीट करके अपनी संवेदना भी नहीं दे रहे इस प्रकार की किसी वारदात में गुजरात के सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट के, के मंत्री गुजरात के गृह मंत्री गुजरात के सीएम कभी पीड़ितों के आंसू कोचने नहीं जते वो दलित संगठन के हमारे जैसे लोगों को ही जाना पड़ता है तो सरकार का भी रवैया जातिवादी है दलितों को मारे पीटे डिस्क्रिमिनेशन हो छुआछूत हो कुएं में से पानी भरने न दे मंदिर में प्रवेश न हो मेला ढोने के लिए मजबूर हो नाली में उतरकर मरे या उनके ऊपर बलात्कार या हत्या हो सरकार के पेट का पानी नहीं हिलता यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है सारे पीड़ित परिवार के लोगों ने हम सभी ने संकल्प किया है कि तब तक डेड बॉडी का मृतदेह का स्वीकार नहीं करेंगे जब तक पुख्ता जांच की हमको गारंटी न मिले हमारी मांग के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूटर न मिले गुस्सी टॉक जो स्पेशल कानून है उसके तहत कार्रवाई होनी चाहिए और साथ साथ ये भी मांग करते हैं कि विक्टिम परिवार को चारों को जिनको पीटा जिनकी हत्या हो गई या तो उनको सरकारी नौकरी या तो चार एकड़ जोतने के लिए जमीन दीजिए जब तक इन मांगों का स्वीकार नहीं होगा ગુજરાતમાં ભૂતકાળમાં ગોલાણા કાંડ હોય થાનગઢ કાંડ હોય ઉના કાંડ હોય કે પછી અમરેલીની આ ઘટના હોય તે બતાવે છે કે ગુજરાતના ગ્રામીણ વિસ્તારોમાં છુવા છૂદ કેટલી હદે વ્યાપક છે સામંતવાદ કેટલી હદે વ્યાપક છે અને પ્રસરેલો છે તો સરકારે આવા કિસ્સાઓમાં કોઈ મજબૂત એક્શન લઈને સમાજને સર્વસમાવેશકતાનો એટલે કે ઇન્કલુઝિવિટીનો સંદેશો આપવો જોઈએ